तो हमारे पास NS 160 आया है और इसका साउंड आपको सुनाते हैं। इसका साउंड अजीब टाइप का आ रहा है इंजन में। इसका टाइमिंग चेन वगैरह एडजस्टर वगैरह चेक कर लिए, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो इसका टॉप कवर खोलते हैं और इसका रॉकर के हम साउंड को चेक करते हैं कि क्या प्रॉब्लम है, उसको दिखाते हैं। ठीक है, तो इसका जो खिट खिट का आवाज़ आ रहा था वो इसका ये अंदर वाला है। ये जो टाइमिंग चेन है ये आपका प्लग वाला जो स्लीव रहता है इसमें टकरा आ रहा था। ठीक है, टाइमिंग चेन लूज हो गया, जिसके बाद इसमें टकराने की वजह से उस टाइप से आवाज़ आता है। और नॉर्मली टाइमिंग चेन जब ख़राब होता है तो खिन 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 बजता है, लेकिन ये कभी कभी बज रहा था टिक टिक करके, जैसे कभी कभी इसमें टच होता था तब उस टाइप से आवाज़ आता था। तो इसका टाइमिंग चेन हम लोग बदल रहे हैं, उसके बाद इसका साउंड आपको सुनाएंगे। और टाइमिंग चेन बदलने के लिए NS 160 है BS6 मॉडल। तो इसमें बहुत ही ज़्यादा दिक्कत है, क्योंकि इंजन को हम लोग को नीचे उतारना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ से जगह ही नहीं बन रहा है खोलने के लिए। ठीक है, यहाँ से लगा रहे हैं, वाई पाना से भी लगा रहे हैं तो खोल नहीं रहा है, पकड़ते नहीं बन रहा है। और ये बोल्ट है थोड़ा जाम है, तो हम लोग को थोड़ा सा इंजन को नीचे ही करना पड़ेगा, झुकाना पड़ेगा या तो। उसके बाद खोलते हैं, उसके बाद आपको साउंड भी सुनाएंगे। ठीक है, देखिए इसको निकाल दिए हैं और आपको दिखाते हैं कहाँ पर से इसे टच हो रहा था। वो देखिए चेम्बर में आप गौर करेंगे, हेड है उसमें हल्का हल्का टच हो रहा था। आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ बारीकी से। ठीक है, इस टाइप से आवाज़ था, यही कारण था। तो इसका टाइमिंग चेन हमको टाइमिंग चेन के MRP 297 रुपये है। इस पर पार्ट नंबर का बात करें तो JE 511233। तो ठीक है, इसे डालते हैं, उसके बाद साउंड सुनाते हैं आपको। ये रहा पुराना वाला टाइमिंग चेन। हल्का सा लंबा है, इतना अच्छे चलते आवाज़ इसमें आ रहा था। ठीक है, इसे लगाते हैं, उसके बाद अब फिटिंग करके सीधा आपको साउंड सुनाएंगे। ये रहा इसका टाइमिंग, देख सकते हैं। देखिए टाइमिंग ये वाला है, जब भी मिला है NS का। ये अंदर में आपका यहाँ पर देख सकते हैं टिक, जो खड़े वाला लकीर है, इसको आपको मिलाना है। और आपको यहाँ का टाइमिंग दिखाता हूँ, ये T है, ये अंदर में दिख रहा है। ठीक है, ये वाला टाइमिंग हो गया। और इसका टाइमिंग ये रहा, ये आपको पहचान को मिलाना है, तब जाके ओके होगा इसका। तो देख सकते हैं पूरा कर दिया है। उसके बाद आपको ऐसे ही टाइमिंग मिलाना है, प्रॉपर टाइमिंग मिलने के बाद ही आपका गाड़ी सही चलेगा। BS6 मॉडल है। ठीक है, कंप्लीट कर दिए हैं NS 160 BS6 मॉडल, जिसमें आवाज़ आ रहा था अजीब टाइप से। जैसे टाइमिंग चेन तो नॉर्मली बजता है, लेकिन इसमें
थोड़ा अलग टाइप से बज रहा था। क्या टाइमिंग चेन ज़्यादा लूज हो जाने के कारण उसका हेड में टच हो रहा था, तो खन खन बज रहा था। तो आपको अभी साउंड इसका सुनाते हैं और पहले के सुनिएगा। पहले आप शुरू में इसका आवाज़ सुने हैं किस टाइप से था, अभी पूरा साइलेंट हो गया है। तो ऐसे ही काम कराने के लिए हमारे शरण ऑटो लैलूंगा में विजिट करें। थैंक यू।